दीवाना जी आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए। कृपया करके उनका फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो दीवाना जी, आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिजी हो? कृपया करके उनका फ़ोन उठाइए, बात कीजिए। हेलो दीवाना जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। दीवाना जी आप क्या कर रहे हो? किसी ने आपको अर्जेंट फ़ोन किया है, किसी को आपसे अर्जेंट बात करना है, सो कृपया कर उनका फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो दीवाना जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।